हाँ ठंडा पानी मत पिया। क्या कहत हुआ? ठंडा पानी मत पिया, गरम करके पिया। क्या कहला बाबा? गरम पानी पिया। अच्छा फ्रिज में कूल कर पी जा और ठंडा पानी मत पिया। गरमा ले पानी। हाँ गरम पानी पिया थी। तू हो गरम पानी पिया गरम पानी। बाबा? तू हो गरम पानी पिया? तू काहे नहीं गरम पानी पियत? गरम पानी। तू हो गरम पानी पिया? हाँ हाँ पिए से हाँ नटई बैठल है। तोरो नटई बैठल या? देर रहा गरम करा। तोहरो नटई बैठल या? तोहरो नटई बैठल या? हाँ कब से? आइगल खाना ठीक हो। रोटी सब्जी अरे सब्जी सेवई पानी खींचा तब का। अब हम चल जाती बुढ़ाऊ खींचा। ठीक है दोस्तों चलते हैं बाय। उनको खांसी हो गया। ए तुम क्या बाहर घूमती रहती हो? चलो अंदर चलो। बाय दोस्तों।